घुमाओ घुमाओ इसको, बाल दिखाओ इसका। देखिए लॉन्ग कोटेड जर्मन शेफर्ड चॉकलेट कलर, ये भी रेयर ब्रीड होती है। चॉकलेट कलर में जर्मन शेफर्ड थोड़ा कम मिलते हैं, पहले हम लोग बेचते थे, ये एकदम प्राय लुप्त हो चुके हैं। आप नेट पर सर्च करेंगे तो आपको ग्रे कलर में भी, माने कि चॉकलेट कलर में भी जर्मन शेफर्ड मिलेंगे। ये प्योर ब्रीड होती है, हैवी बोन है, शो क्वालिटी है, हैवी बोन शो क्वालिटी, कम से कम 6-7 किलो का बच्चा है अभी यहाँ पर मौजूद है, हैवी बोन शो क्वालिटी, मेल जर्मन शेफर्ड। नीचे रखो इसको, बंद करो उसको, आओ। ये देखिए हैवी बोन शो क्वालिटी मेल जर्मन शेफर्ड, लाओ उसको। आ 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